राजा जी का धमधम नहीं कर। राजा जी के करे करे हजूरत घूरत राजा जी के कर राजा जी के करे कर बेचारी हमको ज्यादा वो कल और मेहरारू गरीब दानी घर के नहीं लग रही थी। दम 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 ए डम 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 5 किलोमीटर। पापा चलो 5 किलो रास्ता बहुत बड़ा क्यों बनाया है? पापा चलो 5 किलोमीटर। अभी 9 किलोमीटर है वहाँ पे। कितना ऊपर चला दे रे? धुआं में आ गई। अरे बाप रे। अरे बात धुआं नहीं पहाड़ है पहाड़। पापा में धुआं है। अरे वो देखो पापा वहाँ पे क्या है? धुआं नहीं है, बादल है। बादल। बाबा जी वहाँ पे कुछ दिख रहा है पेड़। इतना बड़ा सा पेड़ दिख रहा है। दूसरे दुनिया में चलेंगे लोग। बाबा इसमें तो कुछ भी नहीं दिख रहा। पापा मुझे तो इसमें तो कुछ भी नहीं दिख रहा। पापा पापा मुझे तो इसमें कुछ भी नहीं दिख रहा। पापा मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा। देखिएगा बेटा धीरे धीरे गली से उड़ेंगे। चलो भाई सब जाते हैं। पापा आपका दोस्त कहाँ है? तब खोजना पड़ेगा। पूरा अंधेरा अंधेरा है। राजा जी धम धम। राजा जी धम धम। राजा जी राजा जी धम धम। राजा जी धम धम। राजा जी के करे यहाँ पे घर है सब। पापा 5 किलोमीटर क्यों दिए इसमें? पापा दमन में 5 किलोमीटर क्यों दिए? पापा दमन में 5 किलोमीटर क्यों दिए? देखो बादल चल रहा है ना, देखो नहीं दिख रहा मुझको। नहीं बादल चल रहा है इधर से उधर। हाँ जी आप दिख गया। पापा मुझे अब दिख गया। पापा मुझे दिख गया। पापा मुझे अब दिख गया। यहीं हम लोग बॉम्बे से होते हैं। पापा तो गाड़ी स्पीड चला ना जल्दी पहुंच जाएंगे। ये राजा जी के पापा आप कहाँ जा रहे हैं? दुनिया लेके घूमती है इतना खतरनाक जगह पर। खूब पानी गिर रहा है। पानी। Happy birthday to you. Happy birthday, Masu. ओए ओए। Happy birthday, Masu. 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 Happy birthday.
पानी गिर रहा है। देखो बेटा आगे देखो पानी गिर रहा है। हाँ मुझे दिख रहा है दिख रहा? पापा मुझे मार सब बाहर फुट फुट के पानी गिरी थी। लेकिन वहाँ पे मुझे जाना है। पानी पानी क्या करना है पापा? पानी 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 ये कैसा पानी की आप उड़ाई दी है पानी को? तो पापा कहाँ जा रहे हैं हम? पापा हम कहाँ जा रहे हैं? पापा हम कहाँ जा रहे हैं? मुझे पापा हम कहाँ जा रहे हैं? पहाड़ की चोटी पे। पापा बताओ ना आप कहाँ जा रहे हो? अरे आराम से नहीं कर पाती क्या? दूसरी के टायर में लगा लिए। पापा बड़ी मार मार तबीयत नहीं खराब हुई। Beep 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 beep. इतना सीमेंट ये सब और कैसे ही लोग रहता है किसान उसान खेती बाड़ी तो दुकान के लिए सब देखिए बहुत सारा खेत। सब्जी के लिए सब किसी खेतों को दिखा रहा था ना उसमें। वो करिए थे ने Happy birthday Monsoon. Happy birthday Monsoon. Happy birthday Monsoon. Happy birthday. हॉस्पिटल सब था ये कान है Happy सरकारी हॉस्पिटल है स्कूल है Monsoon. Happy birthday Monsoon. Happy birthday Monsoon. Happy birthday. देखने के राह थे लगते थे कि हम पहाड़ पर आए थे चढ़ जब चढ़ाई उतरी तो तब लगे इसलिए क्यों हमेशा सब रहता है ना तो Happy birthday daddy. Happy birthday daddy. Happy birthday daddy. Happy birthday. Happy birthday daddy. Happy birthday daddy. Happy birthday. Happy birthday. देखो बेटा पानी गिर रहा है पहाड़ से। मम्मी पीछे ही रह गया क्या? Happy birthday, Manu. इस कैसे पानी से बात छुड़ा ली। Happy birthday, इसलिए Daddy. मजबूत गाड़ी लेना चाहिए कहीं घूमने में जाओ तो मजबूत रहता है तो गाड़ी चला Happy birthday, तीनों तो नेक्स्ट वाले हैं ना। देखिए पानी तीनों तो नेक्स्ट वाले हैं ना नेक्सन थोड़ी है उधर गाड़ी कैरियर इसलिए इसी मैंने गाड़ी भी धुला गया। 5 मिनट आओ Happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. अरे पानी
देखो क्यों पानी गिर रहा है। हाँ बेटा देखो मम्मी पहाड़ टूट के पानी क्यों गिर रहा है? ऐसे ही डिजाइन है बेटा, पानी की तरह से। जाए ओ मम्मी पानी गिर रहा है। हाँ देखो मुझे दिख सब रहा गुना भीज जाती कपड़े लेके आवे चाहिए। ये दोनों के तो लाए हैं। हम ले गए फिर हम गए तो गाड़ी में बैठल रहे हम ओकर यका लगा ले जाते हैं ऊपर से। अब हम कब तक पहुंचेंगे? मैं गाड़ी में बोर हो रहा हूँ। बस अब पहुंचने ही वाले हैं। कैसे? आगे कहाँ है? आगे वो नहीं आए। मेरे बाल ए, वो कहाँ है? मेरे बाल छोड़ो ना जी। अरे छोड़ो ने आने लगा आ गए कैसे चलाए का छत्ता यहाँ पे नहीं है। मेरा के डेटा अरे मोबाइल वाला नहीं ले लिया वो ले ले चाहिए फोटो खींचना। हाँ भूल गए भूल गए। और कहीं देखने तो रुक जाए। कुछ नहीं दिख रहा है ये बेटो देखो ना धुआं धुआं हो गया। मुझे नहीं और दिखना। क्यों कितना फास्ट भाग रहे हैं जी। मजबूत गाड़ी है मजबूत है चाहे उसको हमको नहीं पकड़ने के लिए धीरे से चला रहे हैं फास्ट काले बंद हो जाएगा बीच में तो चला वही ना नहीं नहीं आराम आराम से थी। कान तो पूरा बंद ही हो गया। ये तो है बस आगे गाइस इसी का तो फोटो इसी के लिए हाँ इसी के लिए कहाँ लगाए वो लोग गाड़ी हैं? यहाँ ही लोग लगाए हैं अच्छा है भाई छत्ता हम लोग नहीं